एक्राप्रोविक का होता है वो बैठाएंगे। ऐसे प्रोजेक्ट बैठाएंगे, देखते कौन सा बेहतर साउंड करता है, और उसमें विद डिबी किलर वाला लेंगे कि वैसे बाहर लेके जाएंगे बाइक तो अच्छा पड़ेगा हमें।
थोडे फोटो काढूया रे. इंस्टाग्रामला दाखवू गवती. रोहित म्हणतो एक करो माका भूक लागली यार. तो चलिए गाइस उन्हें फ़ोटो भी खींच लिया. अब हम घर को जाते हैं.